माहौल बड़ा मस्त है। तो देखिए यहाँ पे लोग सिखा रहे हैं एक दूसरे को क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, और हम धीरे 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 बचते हुए आ रहे हैं। माहौल बड़ा प्यारा दिख रहा है। फर्स्ट टाइमर्स के लिए होता है। मैंने इससे पहले 16 किलोमीटर वाली की है, बट इसकी कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि बहुत पुरानी है। बट अभी जो है मैं ये 10 किलोमीटर वाली कर रहा हूँ क्योंकि मेरी बाइक को थोड़ा डर है। तो अभी मैं फ़िलहाल ये वाला कर रहा हूँ। तो हमारा रास्ता सामने है, वो बता रहा है कुछ। भैया के इंस्ट्रक्शन चल रहे होंगे। मौसम कितना प्यारा हो गया, बताइए मौसम अच्छा लग रहा। कभी तो तुम्हारे डर के मारे मेरे को पीछे बैठाओगी तुम अपने साथ, है ना? कम लोग नहीं हमने। हर हर गंगे। वो बताएंगे बताएंगे वो भी। आगे मैं आपको बोलूँगा आगे रैपिड आएंगे। रैपिड उसको बोलते हैं जहाँ पानी तक आप जाओ। आपको रैपिड टाइम बोलूँगा, लॉक योर फीट। जो लोग पीछे बैठे हुए हैं ये देखिए, एक मैंने पीछे गया बैक साइड, पीछे बैक साइड, और एक फिर गया आगे फ्रंट साइड। ये हो गया आपका फिट लॉक प्रॉपर। दिखा दो आप, दिखा दो एक साइड बैक साइड थोड़े लॉक, फिर आगे अगर एक और लॉक चाहिए पीछे वाले का लॉक थोड़े ना। ओके, इसके बाद आगे वाले जो है एक ही फिट लॉक करेंगे पीछे बैक में। अभी तो तुम्हारा लॉक हो गया पीछे पैर। और लॉक लॉक हो आपके प्रॉपर रैपिड में अच्छा लॉक करना। ये हमारे हाथ में इसको आपको कैसे होल्ड करना है। सबसे पहले ये देखिए 4 क्या टॉप हम आपके नीचे 6 के डेट कहाँ पे होल्ड करना है, जो प्लेट कहाँ पे आपके इसके बाद मैं आपको रिवर्स में 3 कमांड दूँ। फर्स्ट कमांड पैडल फॉरवर्ड, सेकंड कमांड बैक, थर्ड कमांड स्टॉप। जो फर्स्ट कमांड है फॉरवर्ड में ये दोनों एल्बो करेंगे आप स्ट्रेट और इनको हल्का सा आगे लीव करना आपको, और पानी खींचेंगे आगे से पीछे फॉरवर्ड। ठीक है, चलिए हमारे ट्राई करेंगे। हमारे फॉरवर्ड एक साथ और आगे फॉरवर्ड रिजर्व के साथ पैडल है, पैडल को साइड रखा होगा एंड ये रोप जो है 4 फीट चारों वो लगी हुई है। आपको ठीक है, उसके बाद हल कमांड होगा हमारा ऑल बैक। बैक मींस